व्यूअर, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कुछ इस तरह की एआई वीडियोस आपने किसी न किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर जरूर देखी होंगी, कार रेस्टोरेशन की, जिसमें एक पुरानी कार होती है और उसको रिपेयर करके न्यू बनाया जाता है। और ये भी देखा होगा कि इस तरह की वीडियोस बहुत ज्यादा वायरल हैं, मिलियंस में इसके व्यूज हैं। तो अगर आप भी इस तरह की वीडियोस बनाते हैं और अच्छा खासा रेवेन्यू भी जनरेट कर सकते हैं, और सबसे मजे की बात ये है कि इसका जो आरपीएम है वो बहुत अच्छा है। यूएसए का आरपीएम है, बहुत ज्यादा अर्निंग होती है। तो आप देख लें कि व्यूज भी अच्छे खासे आते हैं। ये एक चैनल है, ये आप देख सकते हैं, टोटल 8 वीडियोस इसने अपलोड की हैं। और आप देख सकते हैं कि कितने उसने सब्सक्राइबर गेन किए हैं और अच्छी खासी वीडियोस भी वायरल हैं। तो आप भी बना सकते हैं, अच्छा खासा अमाउंट आप अर्न कर। एक और अकाउंट मैं आपको दिखा देता हूँ। ये एक दूसरा अकाउंट है, ये भी आप चेक कर लें कि कितनी व्यूज हैं और अच्छा खासा अकाउंट रनिंग में चल रहा है और आप अच्छी खासी अमाउंट जनरेट कर सकते हैं। सबसे मजे की बात यह है, ये देखिए मिलियंस में व्यू है। 1.6 मिलियन, 5.4 मिलियन, 2.1 मिलियन, 1.7 मिलियन। और बहुत अच्छा ये चल रहा है, ये वाला जो टॉपिक है ना, और आजकल ट्रेंडिंग में चल रहा है। और आपको वायरल करने में भी बहुत आसानी होगी, बहुत जल्दी वायरल हो जाएगा। अब बात आती है कि ये आपने बनाना किस तरह है और इसमें प्रॉम्प्ट कहाँ से लेना है, सारा कुछ कैसे करना है, सारा कुछ बताने लगा हूँ। सबसे पहले तो आपने चैट जीपीटी को इंस्टॉल कर लेना है। कुछ वीडियोस मैंने ऐसी भी देखी हैं जिसके ऊपर बहुत ज्यादा लेंथी बताया जा रहा है, लेकिन मैंने आपके लिए मॉडिफाई करके बहुत शॉर्ट बनाया है। जस्ट आपको 3-4 प्रॉम्प्ट ही यूज करने पड़ेंगे और वो सारे के सारे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आपको कहीं पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले हम जो प्रॉम्प्ट यूज करने लगे हैं, उस प्रॉम्प्ट को मैंने सिंपली किया हुआ है कॉपी, और उसको यहाँ पे करता हूँ पेस्ट। सिंपली पेस्ट करने के बाद वो हमें आइडिया दे देगा कि आपने किस तरह की कार यूज करनी है, कौन सा मॉडल यूज करना है, क्या चाहते हैं आप। यहाँ पे हमको वो ट्रेंडिंग 10 आइडिया दे देगा, जिसके जरिए हम अपनी कार सेलेक्ट कर सकते हैं और उसको आगे लेके चल सकते हैं, उसकी वीडियो जनरेट कर सकते हैं। अब उसने हमें 10 आइडिया दे दी है कि आप BMW, मर्सिडी, वो जो भी आपको अच्छी लगे आप वो यूज कर सकते हैं। यहाँ पे उसने दिया है ये बेंज 300, उसके बाद फरारी दी है, और भी काफी सारी उसने हमें दी है। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कौन सी यूज करनी है, तो आपकी मर्जी है। यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं यूज करता हूँ जी, अगर मुझे यूज करनी है तो मैं फॉर एग्जांपल इनमें से कोई सी भी एक सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद अब आपने क्या करना है, अब आपने जो सेकंड प्रॉम्प्ट है उसको कॉपी करना है। वो भी आपको स्टेप बाय स्टेप डिस्क्रिप्शन में सारे मिल जाएंगे, वो मैं करता हूँ कॉपी। सेकंड प्रॉम्प्ट मैंने कॉपी कर लिया और उसको भी यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। अब यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल रहा होगा इंसर्ट टॉपिक का। यहाँ पे आपने जो ऊपर में से आपने जो सिलेक्ट करनी है, जो गाड़ी सेलेक्ट करनी है, उसको आपने कॉपी करना। फॉर एग्जांपल मुझे ये BMW वाली चाहिए, मैं इसको सिंपली करता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद अब यहाँ पे मैंने पेस्ट करना है इसे, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ इसे पेस्ट। अब ये हमारी पेस्ट हो गई। अब इसको मैंने बताया कि मुझे 10 मिनट की वीडियो चाहिए, लेकिन जो वीडियो जनरेट होती है वो 8 सेकंड की या 10 सेकंड की चाहिए। इस तरह मुझे स्टेप बाय स्टेप सारे सीन चाहिए। ठीक हो गया। अब ये हमारा हो गया जी सेकंड प्रॉम्प्ट। इसको मैं पेस्ट करता हूँ। इस प्रॉम्प्ट को पेस्ट करने के बाद अब हमारा जो रिजल्ट है वो मैं आपको दिखाता हूँ कि वो खुद ब खुद बता रहा है कि भाई इस तरह की जो सीन है वो बनेगी, और ये सारा कुछ बता रहा है। अच्छा जी, ये सारा कुछ जी बना रहा है। उसका जो इन्वायरमेंट होगी वो बता रहा है, और क्लीनिंग के बारे में बता रहा है, और इंट्रो कैसे होगा उस सीन का वो बता रहा है, और बुर्श वगैरह वो सारा जो मटेरियल यूज होगा उसके बारे में बता रहा है, और सारी डिटेल में बता रहा है। ये तकरीबन ये बॉडी वर्क जो हो गया, पेंटिंग हो गई, ये सारा कुछ बता रहा है। और यहाँ पे ये कम से कम 71 उसने वीडियोस दे दी हैं, लेकिन आपने टेंशन नहीं ली, इसको हम और शॉर्ट करेंगे। वो कैसे करेंगे वो भी मैं बता। ये वो बता रहा है कि ये आपको 75 वो सीन है जो अलग-अलग से आपको दिए गए हैं, उसको आपने कॉपी पेस्ट करना है। लेकिन ये बहुत लेंथी हो जाएगा, इसको हम मजीद मॉडिफाई करेंगे। वो कैसे करेंगे? और अब आपको प्रॉम्प्ट 3 मिलेगा, उसको आपने कॉपी करना है। प्रॉम्प्ट 3 आपका कॉपी करने के बाद सिंपली आपने वो भी यहाँ पे पेस्ट कर देना है। अब आएगा मजा। अब हमें वो सीन बाय सीन हर चीज खुद ब खुद बना के दे देगा कि आपका ये वाला सीन 1 है, ये सीन 2 है, ये सीन 3 है, सारा कुछ बना के दे देगा। ये देखें, हमें वो सीन बाय सीन वो सारा कुछ बना के दे रहा है कि आपने सीन बाय सीन चलना है। तो आपने सीन 1 से सीन एंड तक जो 70-80 या जो भी वीडियोस होंगी वो आपने बना लेनी है, और इस हिसाब से आपकी जो वीडियो है वो कम से कम
10 मिनट की, 12 मिनट की, 13 मिनट की वीडियो बन जाएगी, वो आपने इज़िली यहाँ से यूज़ कर लेनी है। ठीक हो गया? यहाँ पे आपको हर चीज़ सीन बाय सीन मिल रही है, आपने सिंपली उसे यूज़ करना है। ये आपके सीन 1 और जो एंड वाले सीन है वो भी आपको सारे मिल गए हैं। आपने सीन 1 सिंपली यहाँ से करना है कॉपी। कॉपी करने के बाद आपने अगेन जाना है जी, आपने जो यूज़ करना है ऐप, वो आपने ग्रोक एआई यूज़ करना है, जो कि बहुत ही कमाल का ऐप है। और सबसे मज़े की बात ये है कि ये अभी तक फ्री है, आप यहाँ से अनलिमिटेड एआई वीडियो जनरेट कर सकते हैं। ऑप्शन आपको मिल रहा होगा इमेजिन का, आपने सिंपली इमेजिन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपने वो वाला जो टेक्स्ट आपने कॉपी किया था, वो यहाँ पेस्ट कर देना है। जैसे आप ये वाला प्रॉम्प्ट इसे देंगे तो ये आपको एक बहुत सारी इमेजेस दे देगा, जिनमें से जो आपको अच्छी लगी आप उसको आगे वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे ये वाली ठीक लगती है, फॉर एग्जांपल दिस वन, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और नीचे में यहाँ पे मॉडिफाई पे क्लिक करता हूँ। यहाँ सिंपली आपने वीडियो के ऊपर क्लिक करना है, कस्टम के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपने अगेन वही प्रॉम्प्ट दे देना है। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब आपकी जो वीडियो है वो जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। ये आपकी वीडियो है 1। उसके बाद आपने वीडियो 2 बनानी है, 3 बनानी है और बहुत सारी वीडियोस आपने बना के अपनी लॉन्ग वीडियो जनरेट कर लेनी है। फिर इसी तरह से आपने सीन 2 को आपने इसी तरह कॉपी करना है, सीन 3 को, 4 को, 5 को, इस तरह आपको बहुत सारे सीन मिल जाएंगे। आपने सीन वाइज वीडियोस बनाते रहने हैं और उसके बाद आप ये सारी वीडियो बनाने के बाद इसको मैं आपको बताता हूँ। आपने सारी वीडियो स्टेप बाय स्टेप वहां से प्रॉम्प्ट कॉपी करके यहाँ से वीडियो बना लेनी है। उसके बाद सिंपली आपने अपना कोई सा भी वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर ओपन करना है। फॉर एग्जांपल मेरे पास कैपकट है तो मैं कैपकट यूज करता हूँ और यहाँ से आपने स्टेप बाय स्टेप सारी जो वीडियोस हैं उनको इंपोर्ट कर लेना है। सारी वीडियोस को आपने इंपोर्ट कर लेना है और इसमें आपने ट्रांजैक्शन लगा देनी है यहाँ से, और जो आपको सही लगेगा वो आप अच्छी खासी एडिटिंग कर लेनी है। फॉर एग्जांपल ये वाला ट्रांजैक्शन लगा देता हूँ या कोई सा भी आपने यूज कर लेना है और उसमें आपने अपनी मर्जी की एडजस्टिंग कर लेनी है और इसी तरतीब से रखना है ताकि जो फर्स्ट वाले प्रॉम्प्ट्स हैं वो फर्स्ट वाले पे ही रहें, जो सेकंड वाले हैं वो सेकंड वाले पे रही। ये सारे प्रॉम्प्ट आपने ऐड करने के बाद सिंपली आपने इसे एचपी में एक्सपोर्ट कर लेना है और आपकी लॉन्ग वीडियो जनरेट हो जाएगी, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो यहाँ से आपने 4K में ही एक्सपोर्ट कर लेना है। एक्सपोर्ट करने के बाद आपकी जो वीडियो है वो जनरेट हो जाएगी। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो आपने लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।